So once again, you are welcome in the class of IT. And in the previous session, we have discussed about how we can create a query with the two methods. First method was using wizard, and second method was the very obvious thing is that design view. We have seen that in design view, we have been given the several pens or you can say the options in which the wizard method and using the design view method. In both method, the properties were same. The properties were how we can give the how we can select the fields, how we can sort it, what the criteria we should apply. So these things were the same. Okay. So now we are going to understand what are the query criteria operators. Mark my point. These are the operators, or you can say the tools, or you can say the wildcard. Okay. What do you mean by the wildcard? What do you mean by the tools and operator? Just this is a similar thing which you do in your mathematics. That's it. Okay. So applying criteria means that you are going to apply some criteria on some certain condition. So let's understand. We come to probably the most important aspect of a query, the criteria. Okay. So this is the condition based on which tuples will be filtered from the table to the output. That means if we want to apply any query, that means we are going to apply some sort of filters. ठीक है, कल अपने देखा था ना कि filters अपने को apply करने होते हैं. तो if we are applying any kind of filters into the query, then we will use some sort of operators, or you can say some symbol. जैसे कि अपन ने कल किया था कि अगर मुझे स्कोर्स जो देखने हैं वो greater than or equals to या जो भी है, greater than equals to का sign है, only greater than है, तो अगर मुझे उनको use करना है, then I will be using these kind of methods or you can see the symbols. So numbers ke liye apne kaun kaun se tools use karte hain, numbers ke liye apne kaun kaun se symbol use karte hain, this is the greater than, equals to, less than, not equal to ke liye apne ye wala sign use karte hain, theek hai, not equal to, between x and y, a and d and apne ko likhna hoga, aur b e t w w e n yani between bhi apne ko keyword pura likhna hoga agar apne ko ek range dekh rahe hain, theek hai. दो वैल्यूज के अंदर, दो कॉलम्स के अंदर अपने कोई रेंज देख रहे हैं तो बिटवीन एक्स एंड वाई करेंगे, और अगर अपने को नॉट बिटवीन एक्स एंड वाई चाहिए तो सेम सिमिलर टू द बिटवीन कीवर्ड अपने को एन ओ टी बी ई टी डब्ल्यू डबल ई एन लिखना पड़ेगा. मैं इनको प्रोनंसिएट इसलिए कर रहा हूं, मैं इनको बार बार स्पेलिंग इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप लोगों को इसी फॉर्मेट में लिखना है, इनका फॉर्मेट चेंज नहीं होता है स्टूडेंट्स, ठीक है. जैसे कि मान लीजिए अपने पास दो कॉलम है, उसके बीच के अपने को रेंज देखना है, सो फर्स्ट वी विल राइट बिटवीन, फिर कॉलम नंबर वन एंड फिर कॉलम नंबर टू. ऐसे ही नॉट बिटवीन के लिए भी नॉट बिटवीन, फिर कॉलम नंबर वन एंड कॉलम नंबर टू, ए एंड डी एंड आपको लिखना होगा. फिर फॉर स्ट्रिंग्स मैंने आप लोगों को बताया था कि स्ट्रिंग्स क्या होते हैं. व्हेन वी आर डीलिंग विद द कैरेक्टर्स, अल्फाबेट्स, स्पेलिंग्स, वर्ड्स, व्हाटएवर इन द फॉर्म ऑफ अल्फाबेट्स, देन इट विल बी रेफर्ड एज स्ट्रिंग्स. सपोजिंगली कि आप कोई डेटा मैच कर रहे हो, मार्क माई पॉइंट, ठीक है. जैसे कि अपन ने एक टेबल बना रखी है, उसके अंदर मैंने नाम ले रखा है लेट्स से राहुल, एंड लेट्स से वन अनदर नेम, लेट्स से फॉर इंस्टेंस आस्था, ठीक है. तो मैंने ये दो नेम ले रखे हैं और मुझे आस्था वाला जो नेम है वो मैच करना है, तो देन आई विल पुट सिंगल कोट्स यानी कि सिंगल इन्वर्टेड कोमा लगाऊंगा, ए ए एस टी एच ए आस्था लिखूंगा. अगर वो आस्था उस डेटा में होगा यानी कि उस टेबल में होगा, इट इफ इट विल बी एग्जिस्टिंग इन दैट टेबल, तो वो मैच करके अपने को आउटपुट शो कर देगा, ठीक है. ऐसे ही अगर मैं कहूँ कि लाइक दोनों ही सेम है, इसमें आपको क्या करता है कि इसमें अगर अपने एस्टरिस्क लगा देंगे यानी कि ये जो साइन है ये लगा देंगे, तो इससे क्या करेगा, जितने भी स्पेलिंग्स में, जितने भी वर्ड्स में एल वाई ए डबल एल आएगा, लयाल आएगा, यानी कि कुछ भी आपने जो भी लगाया है वो यहाँ पर ये शो कर देगा. सपोजिंगली अपन ने नाम लिखा लेट से राम शर्मा, लेट से फॉर इंस्टांस आपने कुछ राहुल शर्मा लिखा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक शर्मा नाम का जो है आप कह सकते हो लास्ट नेम जो वो मैच करेगा. तो अपने को केवल शर्मा वाली डिटेल देखनी है, तो अपने क्या लिखेंगे, लाइक सिंगल कोट्स फिर शर्मा, तो जितने भी शर्मा से मैच करेंगे वो डेटा वहां पर वो क्या कर देगा, उसको डिस्प्ले कर देगा. ऐसे ही नॉट लाइक, जो भी लाइक फंक्शन करता है उसका जो अपोजिट वर्क है वो नॉट लाइक करेगा, जितने भी शर्मा वाले होंगे यानी फिर लयाल वाले होंगे वो शो नहीं करेगा. मार्क माय पॉइंट, इट विल नॉट इंक्लूड वट एवर वी हैव गिवन इन द नॉट लाइक ऑपरेटर, वो ऑप्शन में वो शो नहीं करेगा यानी कि वो शर्मा को एक्सक्लूड कर देगा, यानी कि लयाल को वो एक्सक्लूड कर देगा इफ वी आर अप्लाइंग नॉट लाइक ऑपरेटर. आर यू गेटिंग माई पॉइंट स्टूडेंट्स? नेक्स्ट इज थिंग लाइक लयाल क्वेश्चन मार्क. क्वेश्चन मार्क का मीनिंग ये है कि अपने ये चेक कर रहे हैं क्या वो मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है, सो इसका आंसर यस और नो में आएगा, ठीक है. फिर इज एम्प्टी, अगर अपने को कोई कॉलम है या कोई रो है उसमें अपने को देखना है कि क्या डेटा इसमें इंसर्टेड है या नहीं है,
ठीक है, इफ यू आर चेकिंग दैट डेटा इज इंसर्टेड और नॉट, देन वी कैन राइट इज एम्प्टी. अगर वो खाली होगा दैट मीन्स द कंडीशन इज ट्रू, तो अपने को ट्रू बोल देगा, अदरवाइज वो क्या बोलेगा, फॉल्स. ठीक है. हाँ, ये बहुत इंटरेस्टिंग सा है. इन इन में क्या करते हैं, अपने एक लिस्ट पास आउट कराते हैं. देखिए, अगर आप ये ब्रैकेट्स को देखेंगे तो इसके अंदर अपने को क्या दे रखा है, लिस्ट है ये. जो भी लिस्ट में अपन ने लिखा है सेपरेटेड बाय दिस कोमा, अगर वो मैच करेगा देन आवर आउटपुट विल बी डिस्प्लेड, अदरवाइज द आउटपुट विल नॉट बी डिस्प्लेड. इनके अंदर जो भी अपन ने लिस्ट प्रोवाइड किया, सपोजिंगली मैंने एक लिस्ट बना रखी है, उसके अंदर आई हैव टू बी स्टेरियोटाइप, राम श्याम एंड लेट्स से राहुल मैंने नाम ले रखे हैं. अगर मैंने लिस्ट में राहुल एंड राम लिखा है, अगर वो मैच करता है मेरे टेबल से, देन इट विल डिस्प्ले द आउटपुट, अदरवाइज इट विल नॉट डिस्प्ले द आउटपुट. सो इन द इन ऑपरेटर वी पास द लिस्ट. ओके, एम आई क्लियर स्टूडेंट्स? नाउ इफ यू आर डीलिंग विद द क्राइटेरिया विच इज रिलेटेड टू डेट्स, then you can simply use the mathematical operator which we had discussed, greater than, less than, equals to, okay? But you have to write the date in the correct format or in the format that you had taken in your table. Supposingly, if you have taken the format in the DDMMYYY format, then you have to write while criteria in the single quotes first of all, and the same format which you have applied in the while designing the table. Am I clear to everyone or not? So after understanding the query criteria, now we will discuss the grouping of data. So grouping of data means that if you are dealing with a great number of data, then we can group it also. Group it means ki yahan par aap ek specific order mein usko kya kar sakte ho, group kar sakte ho, as the name is suggesting. So while the tuples, tuples means rows, okay. So while the tuples that are output by the query do not have a specific order, supposingly if we are not applying any kind of order, we are not applying any kind of sorting methods, then we can just apply the grouping of data. Okay, so we may choose this. It's optional. It's not compulsory option for you, but I'm telling you. So suppose the tuples are 1, Pavit, 3, Meet, 5, Dirk, 6, Lalit, and etc. So if we will group this data, then it will come like that, 1, Pavit, and then it will come according to the serial wise. Okay, so grouping of data, that means you are grouping the data which is relatable to each other and they are not in the sorted manner. So this is how we have completed the session number 4 part 1, but session 4 has its one another part which is called the structured query language. Okay, so as I have told you in the offline classes also, we have to consider this thing, structured query language, that means SQL for the coding segment. And students, mark my point that this language is being used in every programming language such as Python, C, C++, Java, whatever the language you are using, you have to inherit this language as your database. As in the discussed in the, as we discussed in the offline classes also, there are basically two things. Whenever we design any software, whenever we design any mobile app or whatever the software you are designing, a game also. So this have two options, front end and back end. Front end, that means what you are looking, what you are seeing, okay, what is being displayed on the screen, that is considered as front end. But jo data ka process ho raha hai, kaise wo data store ho raha hai, kaise data manipulate ho raha hai, us data ke base pe aapki jo queries satisfy ki ja rahi hai, aapka jo data maintain kiya ja raha hai, database ko maintain kiya ja raha hai, wo kiske help se hota hai, back end ke help se hota hai. तो हमेशा ध्यान रखिएगा, जब भी आप अगर कोई वेबसाइट बना रहे हैं, वेबसाइट क्रिएट कर रहे हैं, मोबाइल गेम्स बना रहे हैं, मोबाइल एप्स बना रहे हैं, सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, उसके दो सेगमेंट्स होते हैं, एक होता है फ्रंट एंड और एक होता है बैक एंड. ठीक है, तो मोस्टली बैक एंड के लिए जो अभी लैंग्वेज यूज में आ रही है स्टूडेंट्स, हर एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, वो है SQL, स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज. ठीक है, स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज बहुत ही एक ईजी लैंग्वेज है, जिसको अपने जैसे अपने सिंपल इंग्लिश में कम्युनिकेट करते हैं, वैसे ही आप उसको लिख सकते हैं. As similar to English clauses, जैसे कि WHERE, WHERE, अपने यूज करेंगे, अपने यूज करेंगे like, अपने यूज करेंगे select, अपने यूज करेंगे create. तो ये जितने भी वर्ड हैं, ये ऐसा कुछ नहीं लगता कि हम बहुत ज्यादा टिपिकल प्रोग्रामिंग या कोडिंग कर रहे हैं, बहुत सिंपल कोड्स होंगे इसके, बहुत इजीली आपको समझ में आएगा. सो बी एक्साइटेड एंड प्लीज बी मोटिवेटेड फॉर दिस स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज, दैट मीन्स SQL. ओके, so now first of all we have to understand what is SQL. okay, so SQL stands for structured query language, which is a computer language, mark my point, which is a computer language for storing, manipulating and retrieving data stored in relational database.
यानी कि जो कुछ भी रिलेशनल डेटाबेस के अंदर स्टोर्ड है, वी कैन जस्ट स्टोर इट आल्सो, वी कैन मैनिपुलेट, दैट मींस वी कैन अपडेट एंड डिलीट इट, एंड वी कैन रिट्रीव द डेटा, दैट मींस वी कैन डिस्प्ले द डेटा ऑन द स्क्रीन आल्सो. So SQL is the standard language for relational database system. As I have told you, all the relational database management system, that means RDBMS like MySQL, MS Access, Oracle, SQL Server, use SQL as their standard database language. So jitne bhi standard RDBMS softwares hain, what are they? MySQL, MS Access, Oracle, jaise jitne bhi hain, वो किसका यूज करते हैं? SQL का यूज करते हैं, यानी कि स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेजेस का यूज करते हैं. अपने जो ओपन ऑफिस बेस है उसके अंदर भी SQL का एक छोटा सा टूल दे रखा है अपने को. तो SQL के जो स्टेटमेंट्स होते हैं, यानी कि कोड को समझने से पहले, कोड को टाइप करने से पहले अपने को उसका सिंटेक्स समझना पड़ता है. सिंटेक्स क्या होता है स्टूडेंट्स? जैसे कि आप लोगों को इंग्लिश ग्रामर में या हिंदी ग्रामर में पत्र लेखन से पहले, लेटर राइटिंग से पहले आपको एक पूरा परफॉर्मा बताया जाता है कि हाँ इस परफॉर्मे में आपको लिखना है. सबसे पहले आप सैल्यूटेशंस लिखेंगे, जो कुछ भी है, एड्रेस मेंशन करेंगे, डेट मेंशन करेंगे, सैल्यूटेशंस देंगे, फिर सब्जेक्ट एंड देन बॉडी एंड देन द रिगार्ड्स वगैरह. तो वहां पर आप क्या करते हैं, परफेक्ट फॉर्मेट को फॉलो करते हैं. एज सिमिलर टू दैट टाइप ऑफ फॉर्मेट विच यू आर अंडरस्टैंडिंग इन द इंग्लिश ग्रामर और हिंदी ग्रामर, यू कैन नाउ रिलेट टू विद द सिंटेक्स ऑफ एनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. ठीक है, तो सिंटेक्स क्या होता है? पर्टिकुलरली प्री डिफाइंड फॉर्मेट. अपने को बस उसी फॉर्मेट का यूज करना है. जैसे कि मैथ्स के अंदर आप लोगों को फॉर्मूला आता है, अगर आप लोग तो क्या करते हो, उसके अंदर केवल वैल्यूज आप लोग उसमें पुट करते हो, ठीक है, और उसके बाद आपकी जो है क्वेरी रन कर जाती है. तो उसी तरीके से अपने पहले इसके SQL स्टेटमेंट्स के कुछ सिंटेक्स देखेंगे, कुछ इसके क्लासिफिकेशन देखेंगे, कमांड्स देखेंगे. ठीक है, तो बेसिकली SQL जो है वो 3 कमांड्स से मिलकर बना हुआ है. आप कह सकते हैं 3 कमांड्स में क्लासिफाइड है. फर्स्ट है DDL कमांड, देन DML कमांड एंड देन DCL बोल लो या फिर आप TCL बोल लो. 3 टाइप के कमांड होते हैं. तो प्लीज एक बार इसको याद करेंगे साथ के साथ ही, ऑनलाइन क्लास के साथ ही, कि DDL कमांड, DML कमांड और DCL बोल लो या फिर TCL कमांड. नाउ DDL का मतलब है डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज. ठीक है, से विद मी, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज, डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज एंड देन डेटा या फिर आप बोल सकते हैं ट्रांजेक्शन कंट्रोल लैंग्वेज. एक बार आपको इनके नाम याद हो जाएंगे, इसके बाद इनके जो अंदर के कमांड्स, यानी कि जो इंटरनल कमांड्स, ये तो आप बहुत ही आसानी से इसको लर्न कर सकते हैं और समझ सकते हैं. तो डेटा डेफिनेशन, जैसा कि नेम में सजेस्ट कर रही है, केवल डेटाबेस को डिफाइन करेगा, यानी कि इसके आउटर स्ट्रक्चर को क्रिएट करेगा. तो इसीलिए इसके अंदर जो कमांड्स आते हैं वो है क्रिएट, ड्रॉप, ऑल्टर और ट्रंकेट. कौन कौन से कमांड्स आते हैं ये आपको बेसिकली याद करना है. ठीक है, क्रिएट कमांड, ड्रॉप कमांड, ऑल्टर कमांड और ट्रंकेट कमांड, ये किसके अंदर आता है? DDL के अंदर. क्वेश्चन ऐसे ही पूछे जाएंगे कि कौन सा कमांड जो है वो किस कमांड के कैटेगरी के अंडर में आता है. सपोजिंगली आपसे पूछ लिया जाए कि ऑल्टर किसके अंदर आता है, DDL, DML या DCL, सो योर आंसर विल बी DDL. ठीक है, अपने इन कमांड्स को इन डिटेल पढ़ेंगे, इन डेप्थ पढ़ेंगे, डोंट टेक टेंशन. नाउ डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज, यानी कि अब अपने किस पे बात कर रहे हैं, कि जब डेटा अपन ने एक बार क्रिएट कर लिया है तो डेटा को अपने कैसे उसको मैनिपुलेट कर सकते हैं, यानी कि कैसे उन चीजों को चेंज कर सकते हैं. ठीक है, चेंज इन द सेंस कि या तो अपने उसको इंसर्ट करेंगे डेटा को, या अपने उसको अपडेट करेंगे, या अपने क्या करेंगे, उसको डिलीट करेंगे. तो इसीलिए इंसर्ट, अपडेट और डिलीट नाम के जो कमांड्स होंगे वो आपकी DML कैटेगरी के अंदर आएंगे. मैनिपुलेशन का अगर आप लोगों को टर्म पता है, इसका मीनिंग तो आप लोगों को पता ही है. मैनिपुलेट करना, यानी कि डिलीट करना, अपडेट करना, साथ के साथ अगर अपने को कुछ डेटा में इंसर्ट करना है, देन विल बी यूजिंग द TML कमांड. होपफुली आई एम क्लियर टू यू. नाउ डेटा ट्रांजेक्शन कंट्रोल लैंग्वेज, यहां पर आपको जो हाईलाइट करना है वो है कंट्रोल के ऊपर. कंट्रोल का मतलब क्या है, कि आप जो है कुछ परमिशन ग्रांट कर रहे हैं, या आप ग्रांट की हुई परमिशन को रिवोक कर रहे हैं, यानी कि वापस ले रहे हैं. सपोजिंगली कि मैंने कुछ परमिशन दी, तो उसे परमिशन देने को क्या बोलेंगे, ग्रांटिंग द थिंग्स, है ना. अगर आप अपने डेटाबेस को किसी और को शेयर कर रहे हो, एज वेल एज यू आर गिविंग हिज और हर परमिशन टू राइट द डेटा, दैट मीन्स यू आर ग्रांटिंग द परमिशन. सो यहाँ पर इसके दो ही कैटेगरी है, दो ही कमांड से, एक तो ग्रांट यानी कि परमिशन देना, और दी गई परमिशन को वापस ले लेना, उसे हम क्या बोलते हैं, रिवोक. तो ये तो बहुत ही सिंपल है. अगर आपसे कोई पूछे कि ग्रांट और रिवो कौन से कमांड के कैटेगरी में आते हैं, तो आपका सिंपल सा आंसर होना चाहिए DCL. DCL क्यों? क्योंकि इसमें कंट्रोल छुपा हुआ है. ठीक है, अगर मैं बात करूं DML कमांड्स की, तो DML तो बहुत ही ज्यादा इजी है. ठीक है, जहां पर मैनिपुलेशन आ रहा है, मैनिपुलेशन आता है तो अपडेट और डिलीट तो ऑटोमेटिकली आपको पता है, साथ के साथ इसमें आपको क्या इंक्लूड करना है, इंसर्ट.
डेफिनेशन का मीनिंग होता है कि आप केवल उसके आउटर स्ट्रक्चर को, आप केवल उसका एक परफॉर्मा बना रहे हो, तो परफॉर्मा बनाने के लिए आपको तो एक क्रिएट कमांड चाहिए होगा। ड्रॉप का मतलब होता है पूरी की पूरी टेबल को डिलीट कर देना। ऑल्टर का मतलब होता है पूरी की पूरी टेबल को चेंज कर देना, यानी कि अपडेट कर देना। एंड ट्रंकेट का मतलब होता है पूरी टेबल का स्ट्रक्चर ही डिलीट कर देना। ये जितनी भी कमांड से स्टूडेंट्स टेबल को कंसिडर करता है, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज जो है ये टेबल को कंसिडर करता है, ठीक है। जैसे कि आप एक इमेजिन करिए, आप लोगों ने एक टेबल बना रखी है जिसके अंदर नेम, एज, सैलरी, तीन कॉलम आपने बना रखे। सपोजिंगली आपको एक और नया कॉलम बनाना है। जब अपने एक नया कॉलम बनाएंगे तो क्या ये टेबल से रिलेटेड है या डेटा से रिलेटेड है? Who will tell me? Is it relatable to the table or is it relatable to the data only? That means it will affect to the column or will it reflect to the row? If we are changing the structure of any table, that means we are dealing with DDL command. That means if we want to change, that means if I want to add one more column in my table, then I'll be using the alter command. Supposingly, if I need to delete any column, then I'll use drop command. And if I need to create a table itself or create a database itself, then I will use create command. And then truncate, that means I want to delete the whole table, the whole structure of table. Then I will use truncate command. Okay. Once again, I am repeating. Create table को create करना, database को create करना, drop किसी table के column को delete करना, not the rows. Okay, not the data that is fitted into the table. We are considering the column only. Okay, that's why it is known as the data definition language. आप simply इसको कैसे ask कर सकते हो कि DDL जो है वो table के ऊपर बात करेगा, DML जो है वो data के अंदर बात करेगा, जो अपने table में अपन ने data insert कर रखा है, ठीक है। बहुत simple सा इसका logic है, इसका trick है आपको याद करने का, ठीक है। देखो DDL क्या करेगा, table को create करेगा या alter करेगा या drop करेगा। DML क्या करेगा, data जो feeded है अपने table के अंदर उससे related होता है। alter का meaning है कि मुझे कुछ भी जो table है उसमें कुछ नया चीज ऐड करना है, कुछ इंसर्ट, सॉरी कुछ अपडेट करना है, दैट मींस आई एम गोइंग टू यूज द ऑल्टर कमांड। और ट्रंकेट का मतलब है टेबल को पूरी तरीके से डिलीट कर देना। अब अपने बात करते हैं डीएमएल, डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज, यानी कि यहां अब अपने कंसीडर करेंगे डेटा के अंदर फीड किए गए रोज की, आप बोल सकते हो टेबल्स में जितने भी आप लोगों ने जितने भी एंट्रीज की है उसकी बात कर सकते हो। मैं बार बार इसको रिपीट कर रहा हूं ताकि आपके दिमाग में फीड हो जाए, ठीक है। जैसे कि मान लो मैंने एक टेबल बना रखी है, उसके अंदर एक डेटा है, सपोजिंगली मैंने सैलरी डाल रखी है 10,000, 15,000 एंड 20,000। नाउ आई वांट टू डिलीट दैट 15,000 सैलरी, तो मैं क्या करूंगा, डिलीट कमांड का यूज करूंगा। और ये कौन सी कैटेगरी के अंदर आ रहा है, डीएमएल कैटेगरी के अंदर आ रहा है। सपोजिंगली कि मुझे क्या करना है, 15,000 से चेंज करके मुझे उसको 17,000 करना है, तो यहां मैं कुछ अपडेट कर रहा हूं, तो यहां पर मैं किसका यूज कर रहा हूं, जो फीडेड डेटा है उसके लिए यूज कर रहा हूं ना, तो अपने क्या यूज करेंगे, अपडेट, ना कि अल्टर। अल्टर जो होगा वो टेबल के स्ट्रक्चर को अपडेट करेगा, अपडेट जो कमांड होगा वो टेबल के अंदर का डेटा जो भी है उसको अपडेट करेगा, मैनिपुलेट करेगा। एम आई क्लियर? अगर सपोजिंगली मैंने अभी तीन सैलरी डाल रखी है 10,000, 15,000 एंड 20,000, नाउ आई वांट टू इंसर्ट द 25,000 सैलरी, यानी कि मैं एक नया डेटा इंसर्ट कर रहा हूं, दैट मींस आई एम गोइंग टू यूज द इंसर्ट कमांड व्हिच कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ डीएमएल, दैट मींस डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज। ओके, एंड एज आई हैव टोल्ड यू अबाउट द ग्रांट एंड रिवोक, ओके, इफ यू आर गिविंग समवन परमिशन टू चेंज योर टेबल, टू मैनिपुलेट इट, देन यू विल यूज द ग्रांट। And if you are just taking back your whatever the privileges you have given to the client, to the you can say your friend, relatives, then you will using the revoke state. Okay, so now please give your consent if you have. I think this is enough for today's class. I am ending this meeting. I hope that you have enjoyed this session. Thank you so much. Thank you.